हमने बेटा एनवायरनमेंट से सांस ली और सांस छोड़ दी, दैट इज ब्रीदिंग। फिर बेटा जो हमने सांस ली वो हमने ब्लड वेसल्स से अंदर भेजी बॉडी के अंदर, दैट इज एक्सटर्नल रेस्पिरेशन। और बॉडी में जो बेटा बनी थी CO2 वो हमने बाहर भेजी, दैट इज अभी यहाँ इंटरनल रेस्पिरेशन चल रहा है। ये बॉडी के अंदर क्या हो रहा है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो रहे हैं। फिर बेटा जो ये ऑक्सीजन बॉडी के सेल में आई है, ये फूड के साथ मिलके CO2 वाटर और एनर्जी बनाती है। ठीक है, चलिए रिपीट भी कर दिया तुमने कहा तो।